लेसन 5 द स्नीज, छींक, द स्नीज है ना छींक। वन ब्यूटीफुल इवनिंग इवान सर्वियाकॉफ, a minor official, was sitting in the opera house watching a famous opera. As he sat there, he felt extremely relaxed and happy, but suddenly his face grew wrinkled, his eyes rolled, and he held his breath. He took off his glasses, bent forward, and हाथों he sneezed. देखिए यहाँ लिखा है वन ब्यूटीफुल इवनिंग, एक सुनहरी शाम, है ना, एक खूबसूरत शाम को इवान सर्वियाकॉफ, एक अ माइनर ऑफिशियल, एक छोटा अधिकारी, वाज सिटिंग इन द ओपेरा हाउस, यहाँ लिखा सिटिंग मन होता बैठना, जो बैठकर इन द ओपेरा हाउस, ओपेरा हाउस का मतलब होता है रंगशाला या नाट्यशाला हम कह सकते हैं, एक नाट्यशाला में जहाँ नाटक होती है, नाटक का रंगमंच करते हैं। वाचिंग अ फेमस ओपेरा, एक प्रसिद्ध मशहूर नाटक देख रहा था। एज इज सेट देयर, है ना, तो जैसे ही वह बैठा, ही फेल्ट, है ना, उसने जो है एक्सट्रीमली मतलब अत्यंत, एक्सट्रीमली का मतलब क्या होता है अत्यंत, ठीक है, एक्सट्रीमली मतलब अत्यंत। रिलैक्स्ड, क्या वर्ड लिखा है रिलैक्स्ड, इस रिलैक्स का मतलब होता है कि बिल्कुल रिलैक्स होकर बैठना, उसको क्या कह सकते हैं हम आराम से। एंड हैप्पी और खुश, बट सडनली हिज फेस, लेकिन अचानक, सडनली का मतलब अचानक उसके चेहरा जो है रिंकल्ड, जो रिंकल्ड का मतलब होता है चेहरे पर तनाव आना, झुर्रियाँ आना, ठीक है, उसके चेहरे पर जो है अचानक हिज आइज रोल्ड, और उसकी आंखें जो है वो गोल हो गई, है ना। एंड ही हेल्ड हिज ब्रीथ, और उसकी सांसें जो है रुक गई। ही टुक ऑफ हिज ग्लास, उसने अपना चश्मा उतार दिया। टुक ऑफ मतलब उतारना, टुक ऑफ का मतलब होता है उतारना। बेंट फॉरवर्ड, आगे झुका, एंड हाथ छो, इस प्रकार से आवाज आई और वह छींका, ठीक है, उसने छींका। यहाँ इसका मतलब ये है। यहाँ हमने देखा कि इवान सवरेकाप जो है छोटा अफसर है और वो नाटक देख रहा है, और वहाँ उसको अचानक जो है खुशी, बहुत खुश था वो, लेकिन अचानक उसे छींक आ गई। ठीक, ये इतना इस पैराग्राफ में यहाँ पर है। अब यहाँ लिखा है नाउ स्नीजिंग इज नॉट प्रोहिबिटेड टू एनीवन, peasant sneezed and chiefs of police sneezed and even politicians sneezed, everyone sneezed now, है ना। यहाँ लिखा है कि अब जो है छींक जो है किसी के द्वारा, प्रोहिबिटेड का मतलब होता है रोकना, तो अब छींक जो है किसी के द्वारा रोकी नहीं जा सकती, ठीक है, तो यहाँ रोकना हो गया, प्रोहिबिटेड मतलब रोकना। तो नाउ स्नीज इज नॉट प्रोहिबिट टू एनीवन, अब छींक किसी के द्वारा रोकी भी नहीं जा सकती। पीजेंट स्नीज, पीजेंट मतलब किसान, क्या होता है पीजेंट मतलब किसान छींकते हैं। एंड चीफ्स ऑफ पुलिस, और जो पुलिस का जो मुख्य अधिकारी होता है, जो मुखिया होता है, वो भी छींकता है। एंड इवन पॉलिटिशियन, और यहाँ तक कि राजनेता, जो नेता लोग होते हैं, वो भी छींकते हैं। एवरीवन स्नीज, है ना, मतलब हर कोई छींकता है। नेचुरली सर्वियाकॉफ डिड नॉट फील एम्ब्रेस्ड at what he had done. He wiped his nose with his handkerchief and glanced about him politely to make sure that he had not disturbed anyone by his sneezing. Naturally, मतलब हम कह सकते हैं कि स्वाभाविक रूप से सर्वियाकॉफ डिड नॉट फील एम्ब्रेस्ड एट वाट ही हैड डन, सर्वियाकॉफ ने जो है जो फील मैंने महसूस किया कि जो उसने जो कार्य किया है ना, यहाँ लिखा है एम्ब्रेस्ड, क्या वर्ड लिखा है, इसका मतलब होता है असहजता, क्या मतलब होता है इसका असहजता। एट वाट ही हैड डन, उसने जो कार्य किया है उसके लिए उसने असहजता जो है महसूस की। ही वाइप्ड हिज नोज, वाइप्ड मैंने पोंछना, वाइपर होता है ना अपना, वहाँ वहीं का वर्ड है वाइप्ड, उसने जो अपनी नाक को पोंछा। विथ हिज हैंडकरचीफ, अपनी रुमाल से। एंड ग्लैंस अबाउट हिम पोलाइटली, पोलाइटली का मतलब होता है नम्रतापूर्वक, बिल्कुल। ग्लैंस, ग्लैंस का मतलब निगाह डालना, है ना, उसने देखा इधर उधर। अबाउट हिम पोलाइटली टू मेक श्योर ही हैड नो डिस्टर्ब एनीवन, उसने श्योर हो गया वो कि मेरी इस कार्य से कोई डिस्टर्ब तो नहीं हुआ। बाय हिज स्नीजिंग, उसके छींक से कोई डिस्टर्ब नहीं हुआ। एंड देन ही फेल्ट डीपली अशेम्ड, एंड अशेम्ड का मतलब होता है शर्माना। एंड देन ही फेल्ट डीपली अशेम्ड, मतलब हम कह सकते हैं कि और उसने बहुत ज़्यादा जो डीपली मैंने गहराई से ज़्यादा उसने शर्मिंदगी जो है उसे
felt है ना, महसूस की. He saw that an old man who was sitting in front of him was painfully wiping his blood spot and the back of his neck with his glove and muttering something. He saw, उसने देखा कि जो है he saw that old man, एक बूढ़ा व्यक्ति, who was sitting in front of him, जो बैठा है फ्रंट ऑफ हिम वाज पेनफुली, उसके फ्रंट ऑफ हिम का मतलब था उसके सामने, उसके जो है क्या कह सकते हैं हम, उसके सामने बैठा था. और ही वाज पेनफुली वीपिंग द ब्लड स्पॉट, मतलब जो गंजा स्थान होता है उसको हम कहते हैं ब्लड स्पॉट. एंड बैक ऑफ हिज नेक, और उसकी गर्दन के पीछे, विथ हिज ग्लोव, जो दस्ताने होते हैं ना हाथ में पहनते हैं अपन, ग्लव. एंड मटरिंग समथिंग, और मटरिंग का मतलब होता है बड़बड़ाना, बुदबुदाना, जो है कुछ वो बुदबुदा रहा था. तो मतलब ये है कि उसने देखा कि बूढ़ा व्यक्ति जो उसके सामने बैठा था, उसके दस्ताने, उसने दस्ताने से क्या किया, उस बूढ़ा व्यक्ति ने अपनी गंजी जो खोपड़ी है, गर्दन के पीछे जो नाक का जो छींक के जो कण थे वो जो गिर गए थे, उनको उसने साफ किया. ही वॉज सर्विकोव रिकोनाइज्ड, ही वॉज सर्विकोव रिकोनाइज जनरल ब्रिजलॉफ ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज. जो वह जो व्यक्ति था उसको सर्विकोव ने पहचान लिया कि वो हाईवे विभाग का एक डिपार्टमेंट ऑफ हाईवे, हाईवे विभाग का क्या था, वो एक अधिकारी था जिसका नाम था जनरल ब्रिजलोव. आई स्नीज्ड ऑन हिम, थॉट सर्विकोव, ही इज नॉट माई चीफ, बट स्टिल इट इज awkward. आई मस्ट अपोलोगाइज. आई स्नीज्ड ऑन, मैं उन पर छींका, है ना, हिम मने उन पर, थॉट सोचा, सर्वी का आपने सोचा है कि मैं उन पर जो है छींका, ऐसा सर्वी का आपने सोचा. ही इज़ नॉट माई चीफ, वे मेरे अधिकारी तो नहीं है, वे मेरे मुख्य अधिकारी तो नहीं है. बट स्टिल इट इज़ awkward, लेकिन ये भद्दा है. awkward का मतलब क्या होता है, भद्दा होना, मतलब अच्छा नहीं है. आई मस्ट अपोलोगाइज, मुझे उनसे जो है क्षमा मांगनी चाहिए, मुझे उनसे माफ़ी मांगना चाहिए. Servikov cleared his throat, shifted himself forward, and whispered in the general's ear, I beg your pardon, Your Excellency, sneezed on you, I accidentally. सर्विकोप ने जो है अपना थ्रोट मैंने जो गला जो है वो साफ किया, और शिफ्टेड हिमसेल्फ फॉरवर्ड, यहाँ क्या लिखा है, उसने जो है उसे अपने आप को थोड़ा सा आगे बढ़ाया, और एंड विस्पर्ड, इसका मतलब होता है कान में कुछ धीरे से कहना, फुसफुसाना. उसने जो है वह कान में फुसफुसाया. इन द जनरल शेयर, जो जनरल था उसके कान में कुछ वो बोले. आई बेग यू पार्डन, है ना, मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ. यू एक्सीलेंसी, मालिक, सिनिज्ड ऑन यू, आप पर मैं छींका, है ना. आई दुर्घटनावश, एक्सीडेंटली मतलब मैं दुर्घटनावश जो है मैं आप पर छींका. नेवर माइंड, नेवर माइंड, कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं है. फॉर हेवन्स सेक, एक्सक्यूज मी, आई डिड नॉट मीन टू. वो कह रहा है कि हेवन से का मतलब था ईश्वर के लिए, क्या मतलब है, ईश्वर के लिए माफ़ करे, है ना, ईश्वर के लिए जो है मुझे क्षमा करे. मैं ऐसा बुदबुदाया वो. आई डिड नॉट मीनिंग, मैं, है ना, मेरा इरादा ऐसा नहीं था, मेरा मतलब ऐसा नहीं था, मीन का मतलब मेरा मतलब ऐसा नहीं था. ओह सिट डाउन प्लीज, लेट मी लिसन टू व्हाट्स बीइंग सेड. ओह सिट डाउन, है ना, अरे बैठो, अरे कृपया बैठो, प्लीज़, जो है ना, लेट मी लिसन, मुझे सुनने दो, टू व्हाट इज बीइंग सेड, जो कहा जा रहा है वो मुझे, लिसन मैंने सुनना, मुझे सुनने दो, जो कहा जा रहा है ना मंच से, मुझे सुनने दो. क्या कहा जा रहा है मंच से, ऐसा वो ब्रिजलाप, जनरल ब्रिजलाप ने सवारिकाप से कहा. शर्विकोव वाज टेरिबली कंफ्यूज्ड, जो है वो बिल्कुल कंफ्यूज हो गया, मतलब बहुत भयानक. टेरिबल का मतलब होता है अत्यधिक, है ना, ज़्यादा, है ना, भयावह रूप से कंफ्यूज हो गया, घबराया हुआ था, है ना. वाज मैंने था. सर्विकोव वाज टेरिबली कंफ्यूज, घबरा हुआ था. ही स्माइल्ड इडियोटिकली एंड बिगेन वाचिंग द ओपेरा अगेन. ही स्माइल्ड जो है वह, जो इडियोटिकली का मतलब था मूर्खतापूर्वक, है ना. स्माइल्ड मैंने हंसा, वो मूर्खता ढंग से मुस्कुराया. एंड बिगेन वाचिंग द ओपेरा अगेन, और वो फिर से जो है थिएटर के नाटक को देखने लगा. ही लुक्ड एट द स्टेज, उसने स्टेज की ओर देखा. बट नो लॉन्गर फेल्ट हैप्पी, लेकिन वह खुश न दिखा, है ना. एंजाइटी वाज बिगनिंग टू ट्रबल हिम. एंजाइटी मतलब तो चिंता, क्या होता है एंजाइटी माने, चिंता, ठीक है. बिगनिंग
टू ट्रबल हिम, जो है परेशानी जो है उसे तकलीफ देने लग गई, है ना, ट्रबल माने समस्या, तकलीफ देने लग गई। ड्यूरिंग द नेक्स्ट इंटरवल, है ना, इंटरवल का मतलब जो इंटरवल होता है ना, बीच में गैप होता है ना, अवकाश होता है ना, तो अवकाश के दौरान ही अप्रोच्ड जनरल बिजलोव एंड मर्मर्ड, आई स्नीज्ड ऑन योर एक्सेलेंसी, एक्सक्यूज मी। ठीक है, तो जो अगला जो इंटरवल था, जो उस दूसरे अवकाश के दौरान उसने क्या किया कि बिजलाव को धीरे धीरे उसने क्या कहा, अपील की, है ना, कि मरमर में बुदबुदाया, धीरे धीरे बोला, बड़बड़ा कर धीरे धीरे बोला, आई स्नीज्ड ऑन योर एक्सेलेंसी एक्सक्यूज मी, मैं, है ना मालिक, मैं आप पर छींका, मुझे क्षमा कर दीजिए। यू सी आई डिड नॉट डू इट टू, आपने देखा मैंने ऐसा नहीं किया। Oh, enough of that. I had already forgotten about it, and you keep on at the same thing, said the general impatiently, twitching his lower lip. Oh, enough of that. यहाँ वो कह रहे हैं कि अरे बहुत हो गया। I had already, मैं पहले ही forgotten, भूल चुका हूँ। ठीक है, अबाउट है ना, इसके बारे में पहले ही भूल चुका हूँ। एंड यू कीप ऑन एट द सेम थिंग, और आप भी ऐसा ही करें, आप भी ऐसा ही करें, सेम थिंग मतलब ऐसा ही करे, सेड जनरल, ऐसा जनरल ने कहा, लेकिन कैसे, इम्पेशेंट, इसका मतलब ये होता है इम्पेशेंटली, मतलब होता है अधीरता से, ट्विचिंग है ना दबाकर, हिज लोअर लिप, उसके निचले होठ भींच कर उसने दबाकर ऐसा उसने कहा कि मैं तो भूल चुका हूँ, बहुत हो गया है, तुम भी भूल जाओ। ही सेज ही हैज फॉरगॉटन इट, वह कहता है कि उसने सब भुला दिया है। बट देयर इज मेलिस इन हिज आइज, परंतु उसकी आंखों में अभी भी क्या है, द्वेष है ना, मेलिस मतलब घृणा है, फॉरगॉटन मतलब भुलाना। थॉट सेर्विकोव ग्लेंसिंग एट द जनरल सस्पिशियल, इसलिए, है ना, ठीक है, तो वो कह रहा है कि ऐसा सोच रहा है सेर्विकोव कि जनरल के जो है, जनरल जो है उसे ग्लेंसिंग माने निगाह, जो शंकालु निगाह है, सस्पिशली मतलब है ना, संदेह वाली निगाह है उसके ऊपर। ही वॉन्ट इवन स्पीक, है ना, तो वह नहीं बोलेगा। आई मस्ट एक्सप्लेन, मुझे ही समझना होगा, मुझे ही स्पष्ट करना होगा। दैट आई डिड नॉट मीन इट, है ना, दैट आई डिड नॉट, मुझे समझना होगा कि द स्नीजिंग इज लॉ ऑफ नेचर, कि छींकना एक प्रकृति का नियम है, लॉ ऑफ नेचर। और एल्स ही माइट थिंक आई वॉज स्पिटिंग, और अथवा वह सोचेगा कि मैं उसके ऊपर थूक रहा था। ही इफ ही डजंट थिंक सो नाउ ही विल लेटर, ठीक है, यदि अभी ऐसा नहीं सोचता है तो वो बाद में सोचेगा, है ना, तो वह बाद में सोचेगा। ऑन रीचिंग होम, सर्विकोव टोल्ड हिज वाइफ अबाउट द इंसिडेंट। शी वाज अलार्म्ड एट फर्स्ट, बट when she learned that Brizlov was not her husband's chief, she felt reassured, है ना, जब वो घर पहुंचा, है ना, रीचिंग माने जब वो घर पहुंचा, सर्विकोव टोल्ड हिज वाइफ, उसने अपनी पत्नी से कहा, टोल्ड माने उस और इंसिडेंट माने उस घटना के बारे में, अबाउट माने के बारे में, उसके बारे में अपनी पत्नी को बताया। शी वाज अलार्म्ड एट फर्स्ट, पहले तो वो भयभीत हो गई, है ना, बट व्हेन शी लर्नेड दैट, जब उसने जाना कि ब्रिजलाव जो है उसके हस्बैंड का जो है प्रमुख नहीं है, चीफ नहीं है, शी फेल्ट रिश्योर्ड, तो उसे शांति मिली कि उसके पति का जो है वो चीफ नहीं है। इस प्रकार उसे इस घटना से सुना तो उसे पहले चौंकी, फिर बाद में उसको शांति प्राप्त हो गई कि चलो ठीक है, हमारे पति का मुखिया नहीं है। स्टिल यू मस्ट गो एंड अपोलोगाइज, शी सेड, ही माइट थिंक यू डोंट नो हाउ टू बिहेव इन सोसाइटी, है ना, यहाँ अपोलोगाइज मतलब क्षमा मांगना, है ना, मस्ट माने जो है, तब तो तुम्हें जाकर उससे क्षमा मांगनी चाहिए। शी सेड, है ना, उसने कहा। ही माइट थिंक यू डोंट नो, वह सोचेगा कि हाउ टू बिहेव इन सोसाइटी, सोसाइटी माने समाज में जो है किस प्रकार का बिहेव लिखा है, मतलब व्यवहार करना चाहिए, कि हाउ टू माइट थिंक यू डोंट नो, तुम नहीं जानते हो कि समाज में किस प्रकार का व्यवहार करना चाहिए। दैट्स जस्ट इट, सेड सेर्विकोव, आई हैव apologized, but he acted so curiously, he didn't say anything sensible, but then there was no time for conversation। यहाँ लिखा है कि मैंने तुरंत ही ऐसा किया, उसने कहा कि जस्ट मैंने तुरंत ही मैंने ऐसा किया। सेर्विकोव ने कहा, आई हैड अपोलोगाइज, आई हैव अपोलोगाइज, मैं उसे माफ़ी मांग चुका हूँ, बट ही एक्ट सो, लेकिन जो उसका जो व्यवहार था वो जो था वो कैसा था, विचित्र था।
ही डिड नॉट से एनीथिंग सेंसिबल, उसने जो है बुद्धिमता, सेंसिबल मतलब उसने कुछ भी नहीं कहा है, बट लेकिन उस समय नो टाइम, वहाँ समय नहीं था कन्वर्सेशन, बातचीत के लिए वहाँ समय भी नहीं था। जब मैं माफ़ी मांग रहा था तो बहुत विचित्र विचित्र व्यवहार किया उसने, और उसने कुछ बोला नहीं है, और उस समय बातचीत करने का टाइम भी नहीं था। द फॉलोइंग डे सेर्विकोप शेव्ड, जो है अगले दिन जो है, फॉलोइंग डे मतलब अगले दिन जो है सेर्विकोप ने शेव्ड मतलब दाढ़ी वाड़ी बनाकर वॉर अ न्यू यूनिफॉर्म एंड वेंट टू ब्रिजलोप ऑफिस टू एक्सप्लेन थिंग टू हिम, है ना, मतलब उसने पहनी नई नई गणवेश पहनी और वो गया, कहाँ गया, ब्रिजलोप सा ऑफिस, उसके ऑफिस में गया, एक्सप्लेन थिंग टू हिम, उसे जो है समझाने के लिए उसके दफ्तर में चला गया, ऑफिस में। इन द जनरल रिसेप्शन रूम there was a large crowd of petitioners sitting at a large table. In the center of the room was a general who had already begun his reception. After he had interrogated several of the petitioners, the general raised his eyes to Serviको। अगले दिन जो है वो शेव्ड दाढ़ी बनाकर उसने नए कपड़े पहने और वो चला गया बिजलॉप के ऑफिस में समझाने के लिए। इन द जनरल बिजलॉप, है ना, उसका जो रिसेप्शन, उसका स्वागत कक्ष जो था उसमें एक लार्ज मैंने बड़ी मात्रा में वहाँ भीड़ थी, पिटिशनर्स याचिकाकर्ताओं लोगों की बड़ी भीड़ थी। सिटिंग एट अ लार्ज टेबल इन द सेंटर ऑफ, वो जो है एक बड़ी टेबल के मध्य में वो बैठा था जनरल, है ना, वो पहले से उनका जो है उनसे बातचीत करना उसने शुरू कर दिया था, अगवानी जो शुरू कर चुका था। आफ्टर ही हैड इंट्रोगेटेड, है ना, उसने जो कोई भी समस्या पूछता था, कई प्रकार के वहाँ लोग थे, और उन समस्या पूछने के बाद उसने जो है अपनी जो आंखें जो है वो नज़रें जो है उसने किस पर डाली, रेस्ट है ना, सेर्विकोप पर उसने अपनी नज़र डाली। Yesterday at the opera house, if you remember, your excellency, the little official began, I sneezed and accidentally spattered on you, excuse। yesterday है ना, कल, at the opera house जो है नाटकशाला में कल, इफ़ यू रिमेंबर यदि आपको याद हो, मेरे मालिक मेरे परम श्रेष्ठ, द लिटिल ऑफिशियल बिगेन जो है छोटा अधिकारी बोलने लगा, आई स्नीज्ड मैंने छींका था, एंड एक्सीडेंटली और अकस्मात, स्पेडेड ऑन यू तो आपके ऊपर पड़ गया था, एक्सक्यूज है ना, मुझे माफ। यू आर टॉकिंग अबाउट द सेम थिंग अगेन, व्हाट नॉनसेंस, व्हाट कैन आई डू फॉर यू। वो कह रहे हैं कि आप फिर से वही बात कर रहे हैं, सेम थिंग अगेन, दोबारा वही बातें कर रहे हैं। व्हाट नॉनसेंस, क्या मूर्खतापूर्ण बात है, क्या बेहूदगी है। व्हाट कैन आई डू फॉर यू, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ। सेर्विकोप टर्नड पेल, he won't speak to me, he said to himself, that means he is angry, I must explain the whole thing to him। सेर्विकोप जो है वो पीला पड़ गया एकदम से। he won't speak to me, वह मुझसे बात नहीं करेगा। he said to himself, ऐसा उसने स्वयं में विचार किया। that means he is angry, इसका मतलब है कि वह नाराज है ना। I must explain, मुझे explain मतलब समझाना, the whole thing of him, जो है सारी चीजें जो है मुझे स्पष्ट कर देनी चाहिए। When the general had finished his interview with the last petitioners and was leaving, है ना, जब जनरल जो है उसने जो है अपना लास्ट याचिकाकर्ता का जो इंटरव्यू साक्षात्कार खत्म किया और जाने लगा, सेर्विकोप स्टेप्ड अप टू हिम एंड मर्मर्ड, योर एक्सीलेंसी, इफ आई डेयर टू ट्रबल यू, इट इज़ ओनली आई कैन अश्योर यू फ्रॉम अ फीलिंग ऑफ रिपेंटेंस। उसने कहा कि सवारी का आपने क्या करा, उसको रोका, और वो धीरे से उसने कहा, मरमर्ड मतलब बुदबुदाना, धीरे से किसी बात को कहना, तो वो धीमी आवाज़ में बोला, योर एक्सीलेंसी, हे परम श्रेष्ठ, इफ आई डेयर, यदि मैंने, टू ट्रबल यू, मैंने जो है आपको कष्ट पहुंचाने का दुस्साहस किया हो, इट इज़ ओनली, तो यह सिर्फ इसलिए, आई कैन अश्योर यू, मैं आपको जो है अवगत कराना चाहता हूँ, फ्रॉम अ फीलिंग ऑफ रिपेंटेंस, पश्चाताप की जो अनुभूति है, मैं जो है पछता रहा हूँ बहुत में, ये आपको अनुभव करवाना चाहता हूँ। आई डिड नॉट स्नीज ऑन पर्पस, मेरा उद्देश्य छींकना नहीं था, छींकने के पीछे मेरा कोई उद्देश्य नहीं था। योर एक्सीलेंसी मस्ट नो दैट, हे परमश्रेष्ठ, हे मालिक, आपको यह बात समझना चाहिए कि द जनरल मेड अ फियरफुल फेस, जनरल ने जो चेहरा कैसा बना लिया, भयानक चेहरा बनाते हुए, एंड वेव्ड हिज हैंड इन डिस्पेयर, जो है अपने हाथ को
निराशा के साथ उसने वेव्ड माने लहराया। यू आर सिंपली जोकिंग सर, ही सेड डिसअपेयरिंग बिहाइंड द डोर। श्रीमान आप मजाक कर रहे हैं, वह जो है दरवाजे के पीछे जाते जाते हुए, वो बिहाइंड द डोर पीछे जाते हुए उसने कहा आप मजाक कर रहे हैं। ही सेज आई एम जोकिंग थॉट सेर्वी, है ना, सेर्विकोव, बट देयर इज नो जोक अबाउट दिस एट ऑल। वह कहता है कि मैं मजाक कर रहा हूँ, है ना, लेकिन इसमें कोई मजाक वाली बात नहीं, कोई जोक वाली बात नहीं है। ही इज अ जनरल एंड ही कांट अंडरस्टैंड व्हाट अ कॉमन मैन लाइक मी इज गोइंग थ्रू। वह जो है वह क्या है कि एक जनरल है, और वह यही नहीं, यह अंडरस्टैंड में वह यही नहीं समझ सकता है कि मेरे जैसा कॉमन मैन, साधारण व्यक्ति की क्या स्थिति होती होगी। आई एम नॉट गोइंग टू बेग दैट मैन्स पार्डन अगेन। मैं इस व्यक्ति से दोबारा, है ना, क्षमा याचना नहीं करूँगा, वापस इससे जो है क्षमा याचना नहीं करूँगा। आई विल राइट हिम अ लेटर बट आई विल नॉट कम हेयर अगेन। मैं उसे पत्र लिखूंगा लेकिन दोबारा यहाँ नहीं आऊँगा। सेर्विकोव कुड नॉट स्टॉप थिंकिंग अबाउट द इंसिडेंट एज ही वॉक्ड होमवर्ड्स। जो है वो जो चल रहा था, घर जब वापस जा रहा था, है ना, होमवर्ड्स माने वो जब वो घर जा रहा था वापस, घर वापसी पर, तो कुड नॉट स्टॉप, उसने नहीं रोका था, थिंकिंग अबाउट द इंसिडेंट, उस घटना के बारे में सोचना उसने बंद नहीं कर रहा था, वो भुला नहीं पाया था। ही डिड नॉट राइट द लेटर टू द जनरल, उसने जनरल को वह पत्र नहीं लिखा। ही थॉट एंड थॉट, वो सोचता ही रहा, बट कुड नॉट थिंक ऑफ एनीथिंग टू राइट, लेकिन लिखने के लिए कुछ भी सोच नहीं पाया। ही डिसाइडेड, उसने निर्णय लिया, टू गो बैक टू द जनरल द फॉलोइंग डे एंड एक्सप्लेन एवरीथिंग इन पर्सन। उसने निर्णय लिया कि अगले दिन है जनरल के पास जाने का, फॉलोइंग डे, एंड एक्सप्लेन, और उसे समझाने का, एवरीथिंग इन पर्सन, जो है व्यक्तिशः व्याख्या करने का उसने निर्णय लिया। आई केम yesterday and troubled your excellency, he mumbled as he faced the general, but not with the idea of joking, as your excellency remarked। I came, है ना, क्या बोल रहा है कि मैंने कल आपकर, ट्रबल्ड है ना, कष्ट, योर एक्सीलेंसी, हे मेरे मालिक, कल मैंने आकर आपको कष्ट पहुंचाया था। ही मम्बल्ड, वह जो है जनरल के सामने धीमी आवाज़ में, ही फेस्ड, उसके सामने जो है मम्बल्ड मैंने धीरे से वो बोला, धीमी आवाज़ में बोला, बट नॉट विथ द आइडिया ऑफ जोकिंग, लेकिन मजाक करने का कोई तरीका नहीं था। एज योर एक्सेलेंसी रिमार्क, आई वॉन्ट टू आस्क फॉर यूर फॉरगिवनेस बिकॉज व्हेन आई स्निज्ड आई डिड नॉट ड्रीम ऑफ जोकिंग। है ना, वो कह रहा है कि मैं आपसे जो है फॉरगिवनेस, क्षमा मांगना चाहता हूँ, बिकॉज व्हेन आई स्निज्ड, जब मैं छींका, आई डिड नॉट ड्रीम ऑफ जोकिंग, मैं स्वप्न नहीं देख रहा था। हाउ कुड आई डेयर डू सच अ थिंग, मैं ऐसा कैसे, डेयर मैंने साहस, में से कैसे हिमाकत कर सकता हूँ, ऐसा कार्य कैसे कर सकता हूँ। टू जोक वुड बी टू शो नो रिस्पेक्ट फॉर पर्सन, जो मजाक जो है वो सम्मान नहीं दिला सकता है, व्यक्ति को कभी भी मजाक जो है सम्मान नहीं दिला सकता है। गेट आउट रोड द जनरल, सडनली क्वेकिंग एंड ग्रोविंग रेड इन द फेस। गेट आउट, बाहर चले जाओ, रोर मैंने गुस्साना, अचानक जो है जनरल जो है वो गुस्से में बोला। सडनली क्वेकिंग एंड ग्रोविंग रेड इन अ फेस, उसका चेहरा जो है गुस्से से लाल लाल हो गया और जोर से चिल्लाया। व्हाट विस्पर्ड शेवेरिकोव, ही वॉज हॉरिफाइड टू सी द जनरल सो एंग्री। क्या, शेवेरिकोव धीरे से बोला, शेरविकोव जो है वो धीरे से बोला। ही वॉज हॉरिफाइड, वो इतना क्रोधित देखा ना उसको, तो वो सो एंग्री, उसको क्रोध देकर वो डर गया, है ना। समथिंग सिम टू ब्रेक इनसाइड शेरविकोव, है ना, ऐसा लगा कि ब्रेकमन टूट गया अंदर, है ना, इनसाइड में अंदर कुछ टूट सा गया हो शेवेरिकोव के। ही स्टम्ब्ड थ्रू द डोर एंड आउट इनटू द स्ट्रीट, उसने दरवाज़ा खोला और वह रास्ते में आ गया। ही कुड नॉट सी और हियर अ थिंग्स, उसे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था और कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा था। एंड ही क्राउल्ड अलोंग द पेवमेंट,
है ना, वो फुटपाथ पर धीरे धीरे, क्राउड में ना धीरे धीरे चलने लगा पेमेंट ना फुटपाथ पर। ही वॉकड होम मैकेनिकली एंड व्हेन ही रीच्ड देयर ही ले डाउन ऑन अ सोफा विदाउट टेकिंग ऑफ हिज यूनिफॉर्म एंड डेड। ही वॉकड होम, वह घर पर जो चला ना वो मैकेनिकली ना मशीनी ढंग से चला, घर पहुंच गया। एंड वेन ही रीच्ड देयर, और जब वह पहुंचा तो ही ले, वो गिर गया, डाउन ऑन द सोफा, वो सोफे पर गिर गया। विदाउट टेकिंग ऑफ हिज यूनिफॉर्म, उसने अपने कपड़े जो है नहीं बदले। एंड डेड, और वो जैसे ही गिरा उसका देहांत हो गया। एंटोन चिकोव। अबाउट द लेसन, यहाँ पर आपसे पाठ के बारे में पूछा है, कुछ क्वेश्चन यहाँ है। आर यू इन द हैबिट ऑफ वरिंग अबाउट स्मॉल थिंग्स। स्मॉल थिंग में छोटी छोटी चीज़ों के बारे में आप भी चिंता करने की जो है हैबिट, आपकी आदत है क्या। 2 नंबर पर लिखा है, व्हाट इज इट दैट वरीज यू ऑफन। वह कौन सी चीज़ है जो आपको अक्सर, है ना, चिंतित करती है या आपको अक्सर चिंता में रखती है। 3rd नंबर पर, डू यू हैव वरीज दैट नेवर गो अवे। क्या तुम जो है चिंताओं से, वरीज माने चिंताओं से कभी मुक्त नहीं हो पाते हो। 4th, व्हाट डू यू डू व्हेन यू आर वरीड टू मच अबाउट स्मॉल थिंग्स। जब जो है आप स्मॉल थिंग, छोटी छोटी चीज़ों के बारे में चिंता करते हो तब हो तो क्या करते हो। 5th है, डू यू वरीज सम टाइम्स गेट ऑन यूर नर्व्स। है ना, मतलब कि जो तुम्हारी जो चिंताएं हैं, जो तुम्हारी नर्व, जो तुम्हारे जो मस्तिष्क में तनाव उत्पन्न करती है ना, डू यूर वरीज समटाइम्स गेट ऑन यूर नर्व्स। क्या चिंताएं कभी तुम्हारे जो है मस्तिष्क में तनाव उत्पन्न करती है। हियर इज एन इंटरेस्टिंग स्टोरी ऑफ अ मैन हु इज टेरिबली वरीड अबाउट सम थिंग्स ही हैज़ डन। यह एक आदमी की विलक्षण कहानी है जो किसी चीज़ को करने में बहुत टेंशन में आ गया, बहुत चिंतित हुआ था।